हेलो गाइस, मैं हूँ अभी कोतका में और जय माँ डीजे जोन आज शनिवार है तो रामगढ़ की तैयारी में है। तो चलिए सुनाता हूँ आपको साउंड चेक और देख सकते हैं मैं अभी कोतका में ही हूँ। चलिए दिखाता हूँ आपको। तब तक हमारे इस ब्लॉग में बने रहिए आप सभी लोग। प्रेमनगर 04 में दिखाता हूँ आपको। सो फाइनली गाइस मैं भी पहुँच चुका हूँ जय माँ डीजे जोन के सेटअप के पास और ये रहा आज का साउंड चेक।